उतर रहा है दोस्तों। सवारी देख लीजिए। अब फिर से शुरू होगा। देख लीजिए यहाँ पर स्टार्ट हो गया, शुरू हो रहा है। आप देख लीजिए। अब यहाँ पर दोस्तों लगता है सवारी बैठेगा यहाँ पर। देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर सवारी बैठा, गेट खुलेगा। गेट खुल रहा है, देख लीजिए गेट खुल गया और सवारी देख लीजिए बैठ रहा है। तब यहीं शुरू होगा। अब सब बने रहिए, कहीं छिटकना नहीं है। आप सब गेम में बने रहिए। देख लीजिए पीछे बोला जाने के लिए, पीछे ये उधर घुमा है, पीछे बैग घुमा लेगा ड्राइवर। फेरा देख लीजिए, बस आगे जाने देगा यार, आगे जाने के लिए बोल रहा है दोस्तों। देख लीजिए वो ठोक दिया भाई, पीछे की रोक। देख लीजिए पीछे हो रहा है गाड़ी। और आप सब देखते रहिए कहाँ कहाँ गाड़ी जाता है और क्या क्या करता है। आप सब चीज़ आपको दिखाएंगे, लाइव में बने रहिए। गाड़ी को मत ठोको भाई, सीधा चलो सीधा। देख लीजिए दोस्तों, अरे ये क्या हो रहा है, रास्ते पर पैर गिर गया है दोस्तों। ये क्या होगा, ये तो पैर रास्ते पर गिर गया। आप कैसे जाएंगे, लगता है दोस्तों।